आज से नया साल शुरू हो चुका है और रात 12 बजे से ही लोग एक दूसरे को बधाइयां दे रहे हैं। लेकिन ये नया साल तमाम लोगों के लिए बहुत भारी साबित हुआ है, क्योंकि नए साल के पहले ही दिन आज देश के एक बेहतरीन नगीने ने दुनिया को अलविदा कह दिया है। हम बात कर रहे हैं बॉलीवुड पर कई दशकों से अपनी अदाकारी का लोहा मनवाने वाले अभिनेता कादर खान की। मशहूर अभिनेता कादर खान का कनाडा के एक अस्पताल में निधन हो गया है। वहीं उन्होंने अपनी अंतिम सांस ली। बताया जा रहा है कि वो पिछले कुछ समय से काफ़ी बीमार चल रहे थे। उनकी तबीयत ज़्यादा खराब होने के बाद उन्हें वेंटिलेटर पर रखा गया था, जिसके बाद आखिरी समय में उनको बाईपैप वेंटिलेटर पर रखा गया था, क्योंकि कादर खान को सांस लेने में काफ़ी समस्या हो रही थी और इसी कारण डॉक्टरों ने उनको बाईपैप वेंटिलेटर पर रखा हुआ था। काफ़ी समय से उनका बेटा सरफराज खान और उनकी बहू भी उन्हीं के पास थे और अब उनका देहांत हो गया है। नेक्स्ट 9 टैग के लिए राशिद अली की रिपोर्ट।